अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज जिस टॉपिक पर मैं वीडियो लेके आया हूं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये देखें, ये है मेरे पास करोला 2015-16 मॉडल है। और आज मैं आपको बताऊंगा कि गाड़ी को बारिश में ड्राइव करने का क्या नुकसान होता है। ये देखें, ये न्यू गाड़ी है, 2015-16 मॉडल है। तो दोस्तों, इसको कस्टमर ने बारिश में जो ड्राइव की है तो उसकी वजह से इसको जो नुकसान हुआ है, इसका इंजन जो है वो अंदर से इसके कनेक्टिंग रॉड ख़राब हो गया, इंजन में से आवाज़ आनी शुरू हो गई है। तो कस्टमर ने इसको पानी में ड्राइव किया था, ठीक है। इसने इसका साउंड बॉक्स जो होता है वो होता है नीचे, वहाँ से इसने पानी उठा लिया है। और पानी जब इसने इसके इनटेक में गया तो इसका जो कनेक्टिंग रॉड है वो टेढ़े हो गए हैं। तो ये न्यू गाड़ी का इंजन जो है वो डैमेज हो चुका है। तो मैं इसका इंजन बाहर निकालने वाला था, ओपन करने लगा था। तो मैंने सोचा ये मैं इन्फॉर्मेशन आप दोस्तों के साथ शेयर करूं कि आप भी ऐसे नुकसान से बचिए। बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है या बारिश हुई है तो आप कोशिश करें, जिन गाड़ियों की मैं आपको बाहर जाके दिखाता हूँ, जिन गाड़ियों का साउंड बॉक्स नीचे होता है, जैसे होंडा रीबॉर्न है, टोयोटा है की कुछ गाड़ियाँ, ये करोला वगैरह है, जिनका साउंड बोतल जो नीचे होती है वो पानी उठा लेती है। तो वो मैं आपको बाहर जाके दिखाता हूँ कहाँ पे उसकी लोकेशन है। तो दोस्तों, आप भी कोशिश करें कि अपनी गाड़ी को कभी भी बारिश अगर बहुत ज़्यादा होती हो तो कभी भी ड्राइव ना करें जब पानी बहुत ज़्यादा खड़ा हो जाए, ठीक है। अगर रोड पे पानी ज़्यादा खड़ा तो आप कभी भी कोशिश करें गाड़ी बाहर ना निकालें, तो आप ऐसे नुकसान से, बहुत बड़े नुकसान से बच सकते हैं। इसका पूरा इंजन, न्यू गाड़ी है, इसका पूरा इंजन अब ओवरऑल होगा, ठीक है। कनेक्टिंग रॉड इसके नए डलेंगे। मैं इसको आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ बाहर जाके। ये देखें, मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। चले, मैं आपको बाहर जाके दिखाता हूँ। इसके इंजन में से आवाज़ आ रही है यार, इधर बड़ी है। ये देखो, तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं इसका कनेक्टिंग रॉड वगैरह तो टूट चुका है, इसकी वजह से इसमें से आवाज़ बहुत बुरी आ रही है। तो ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये देखेंगे, इसमें से इंजन में तो बहुत बुरी आवाज़ आ रही है। इसका इंजन मैं ओपन करने वाला हूँ। तो ये इसका जो साउंड बॉक्स है, ये देखें, एयर क्लीनर के साथ इसका ये जो साउंड बॉक्स जा रहा है, ये नीचे की तरफ जा रहा है। यहाँ से इसने पानी उठाया और इसके एयर क्लीनर में आप देख सकते हैं पानी खड़ा हुआ है, ठीक है। इसमें एयर क्लीनर में से पानी खींचा अंदर इनटेक में, और इसके जो रॉड है वो टेढ़े हो चुके हैं। तो उसकी वजह से दोस्तों ये इतना बड़ा नुकसान हुआ है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली ऐसी लेटेस्ट वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहें। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।